सबसे पहले आप सभी को दिल से राम राम। मैं हूं आपका दोस्त बाइक मैकेनिक टेक सुरेंद्र विश्वकर्मा। ये हमारे पास CT100 बाइक और इसमें प्रॉब्लम है कि ये जो गाड़ी है ये चलते चलते इसका कंप्रेसर डाउन हो जाता था और इसको अपन ऑयल डालते थे प्लग के रास्ते से, तो इसमें कंप्रेसर आ जाता था और फिर स्टार्ट हो जाती थी। इसके बाल भी दोनों साइड के प्ले हैं, मतलब इसके हेड ब्लॉक में काम होगा, हेड का काम होगा। और इसमें आवाज़ भी थी बहुत ज़्यादा गड़गड़ाहट की, तो इसको जस्ट अभी निकाला है। टाइमिंग चेन एडजस्टर और यहाँ का जो पार्ट है यहाँ पर ये पूरा बंद रहता है, इसके अंदर स्प्रिंग वगैरह सब कुछ लगा होता है। तो ये जो है अभी अभी निकाला है, तो बहुत ज़्यादा साउंड भी था, तो इसका जो यहाँ का पार्ट है वो सब मिसिंग है। मिसिंग होने का मतलब है ये सब इसके जो इंजन में है पूरा अंदर चला गया है और कहीं ना कहीं फंसा होगा। तो ये पूरा इसके अंदर जो लगा होता है यहाँ पर पूरा पैक होता है, इसके अंदर स्प्रिंग वगैरह लगी होती हैं, टाइमिंग चेन को एडजस्ट करता है। तो यहाँ पर ये सब मिसिंग है, इसका पूरा जो सामान है इसका अंदर इंजन में है, इसीलिए वो आवाज़ भी कर रहा था। उसका इंजन हम उतारेंगे पूरा, क्योंकि इसमें जो ऑयल थ्रेड होती है, ऑयल बोल्ट की जो चूड़ी होती हैं उसको बनवाएंगे। ऑयल जो सिल्वर में यहाँ पर थ्रेड होती हैं ये स्लिप हो चुकी थी, तो इसके कारण ऑयल लीकेज वगैरह भी होता था। तो इंजन उतार के और इसको तरीके से अपन चूड़ी बनवाएंगे। तो अगर आप भी बाइक से रिलेटेड कोई भी काम करवाना चाहते हो तो मुझसे संपर्क कर सकते हैं। थैंक यू।